जब अपने शहर में धूप निकली हो और बारिश की वजह से मैच ना हो पाए, भाई सच्ची बताना तब बहुत ज्यादा दिल जलता है कि नहीं जलता है। जब खुद के शहर में बारिश नहीं हो रही है और जहां मैच रखा गया है वहां पे बाढ़ जैसे हालात बनी हो और वहां पे मैच ही कोल्ड ऑफ हो जाए। पहले तो मुझे लगता था बीसीसीआई ही कुछ ऐसा काम करती है, लेकिन नहीं भाई लोगों, ये न्यूजीलैंड ही पनौती लेके घूम रही है। हालांकि देखो पनौती नहीं है, टीम बढ़िया है, WTC फाइनल जीते हैं ये लोग, हमसे ही जीते थे। लेकिन यार ये 2024 में पता नहीं कौन सी कसम लेके निकले हुए हैं, जहां पे भी जाते हैं वहीं बारिश हो जाती भाई।